बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुबह सुबह का टाइम, ऑफिस के लिए तैयारी। बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी है, हर चीज़ फ्रीज़ हुई हुई है। मोबाइल पे इस टाइम दर्जा हरारत -2 बता रहा है। देखते हैं बाहर जाके कितनी सर्दी है। सुबह सुबह का टाइम है और बाहर अंधेरा है। ये देखें, ग्रास फ्रीज हुई हुई है और उस पे ये कोरा जमा हुआ है। सर्दी की शिद्दत भी बहुत ज़्यादा है। ये देखिए, घास फ्रीज हुई हुई है और आसमान क्लियर है। अंधेरे की वजह से नज़र नहीं आ रहा, पर बादल नहीं है, आसमान क्लियर है। गाड़ी की सूरत हाल देखते हैं कैसी है। आमतौर पर इस तरह के मौसम पर गाड़ी के शीशों पर भी कोहरा जमा होता है, फ्रीज हुए होते हैं। देखिए, बिल्कुल फ्रीज हुई हुई है गाड़ी के शीशे। अब इसको साफ़ करने में थोड़ा टाइम लगेगा। मेरे ख्याल से गाड़ी स्टार्ट करके इसकी हीटिंग ऑन कर देते हैं, शायद जल्दी मेल्ट हो जाए। गाड़ी में मैं बैठ गया हूँ। देखें, ये सामने स्क्रीन है, इस पर कैसे बर्फ सी जमी हुई है। हीटिंग मैंने फुल ऑन कर दी है ताकि थोड़ी देर में ये मेल्ट हो जाए। आहिस्ता मेल्ट हो रही है। वाइपर चला के देखते हैं शायद उससे कोई वाइपर से कुछ ना कुछ फर्क पड़ता है। स्क्रीन अब क्लियर होगी तो अब ड्राइविंग करने के लिए काबिल गाड़ी हो गई है। अभी तक सूरज चलो नहीं हुआ और मैं ऑफिस पहुंच चुका हूं और अब आप काम शुरू करते हैं। काम ख़त्म कर लिए हैं, अब घर को वापसी। आज बहुत ही बिजी दिन था, लग नहीं रहा था कि आज इतना बिजी होगा, पर सुबह से अब तक 1 सेकंड भी टाइम नहीं मिला सांस लेने का भी। अब घर को वापस चलते हैं। पहुंचा क्योंकि फायर वर्क शुरू हो गया है। बच्चे कहते हैं कि हमें फायर वर्क देखना है, तो बाहर लेकर आ गए उनको। आज बोनफायर नाइट है, जिसकी वजह से ये फायर वर्क हो रहा है। सर्दियों में दिन बहुत छोटे हो जाते हैं, जल्द रात हो जाती है। हमने अब जा रहे हैं लोकल सुपरमार्केट, जहाँ से हम बच्चों के स्कूल के शूज़ देखेंगे। हम हेल्थ आ गए हैं। ये हमारी लोकल सुपरमार्केट है, यहाँ से ग्रोसरी वगैरह, कपड़े, बच्चों के शूज़ वगैरह हर चीज़ मिल जाती है। अच्छी सी पार्किंग ढूंढ से हैं। डिसेबल है, हमारे साथ बच्चे भी हैं, हम पेरेंट्स वाली पार्किंग में खड़ी कर सकते हैं गाड़ी।
मेरे ख्याल से वो सामने ले जाते हैं। पार्किंग जगह मिल गई है, हमने गाड़ी पार्क कर ली है। ये ऐसा का ग्रोसरी कलेक्शन पॉइंट है। ऑनलाइन ऑर्डर करें और यहाँ से ग्रोसरी कलेक्ट कर सकते हैं। सेल्फ स्कैनिंग के ऑप्शन भी यहाँ मौजूद है। बच्चों के सर्दियों के कपड़े भी अज्जा में आ गए हैं, ये देखें। काफ़ी वैरायटी है इस दफ़ा अज्जा में बच्चों के कपड़ों की। बच्चों के स्कूल के शूज़ों का सेक्शन, देखते हैं कौन से शूज़ पूरे आते हैं। अलावा आपके स्कूल में शूज़ ट्राई किए हैं पर ये पूरे नहीं हैं, काफ़ी खुले हैं। चलो किसी और शॉप से देख लेंगे बाद में। कुछ चीज़ें लिए इनको स्कैन कर रहे हैं। सेल में काफ़ी अच्छी प्राइस में मिल गई हैं, ऑलमोस्ट 80% डिस्काउंट है इन पर। जेंट्स की भी अच्छी खासी वैरायटी आई हुई है, ये देखें हुड्स वगैरह। कॉस्मेटिक का सेक्शन और ये हेयर कलर है। एक्सरसाइज का भी सामान यहाँ मौजूद है, पहले कभी देखा नहीं, इस दफ़ा नज़र आया ये। क्रिसमस के डेकोरेशन का सामान भी आ गया है, ये देखें। छोटे छोटे से 2 सांतास और ये 12 सिंगे और काफ़ी डेकोर की चीज़ें मौजूद हैं। वर्ल्ड फूड सेक्शन, यहाँ पर आपको देसी सामान मिल जाएगा, मसाला वगैरह, चावल और मुख्तलिफ किस्म की चटनियाँ। ड्राई फ्रूट का भी सेक्शन है यहाँ पर है, ये देखें, खजूर वगैरह। फ्रोज़न सेक्शन, आइसक्रीम और फ्रोज़न पिज़्ज़ाज़, यहाँ पर हलाल नगेट्स, हलाल फ्रोज़न पिज़्ज़ाज़, हर चीज़ मिल जाती है। सर्दी काफ़ी है, फिर भी हम आइसक्रीम खरीद रहे हैं। इस मैच को कह रहे हैं कि आइसक्रीम उठाए, वो नकद सटा रहा है। वो डिब्बे वाला लो, डिब्बे वाला। स्कैनर के लिए जिद कर रहे हैं। Maybe hold it. I pressed the button. On. I pressed it too. अब हम जा रहे हैं फास्ट ट्रैक स्कैन को, यहाँ पे हम पे करेंगे। घर को वापसी।
ये बैडमिंटन कोर्ट, आई बिकम बैडमिंटन सेंटर, बीकम बैडमिंटन सेंटर। ये बड़े वाला नेक्स्ट। नेक्स्ट इस टाइम क्लोज हो चुका है, अगली दफ़ा आएंगे तो आपको अंदर से भी दिखाएंगे। आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में जल्द हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।